दोस्तों, आज की रेस कुछ अलग है। यहाँ दो रेसर हैं। एक है छोटा सा बच्चा वजी और दूसरा है खतरनाक पावरफुल सबको हराने वाला किंग डोंग। किंग डोंग ने तो खूब सारा सोना पिया हुआ है, ताकत उसके पूरे शरीर में भरी पड़ी है। लेकिन वजी बस मासूम सा दिल और अपने पापा का सहारा। रेस शुरू होती है और दोनों साथ साथ उड़ते हैं। वजी भी पूरी हिम्मत से किंग डोंग के बराबर चलता है, लेकिन तभी अचानक वजी की बाइक जोर से टूटकर नीचे गिर जाती है। वजी जमीन पर गिरकर जोर जोर से रोने लगता है। उसकी छोटी छोटी सांसें कांपने लगती हैं और उसी पल उसके पापा दौड़कर उसे अपनी बाहों में उठा लेते हैं। पापा का हाथ उसके सिर पर जाता है। रो मत बेटा, मैं हूं ना। वजी की टूट चुकी बाइक पापा अपने हाथ में उठा होती। पापा वजी को मोटरसाइकिल शोरूम लेकर जाते हैं और कहते हैं, बेटा गिरना गलती नहीं, हार मानना गलती है। वजी को नई सुपर फास्ट बाइक दी जाती है और फिर रेस दोबारा शुरू होती है। इस बार मैदान में सिर्फ किंग डोंग नहीं है, उसके साथ दानोस जैसा भारी रीसर भी मौजूद है। लेकिन वजी, उसकी आंखों में अब डर नहीं, बस आग जल रही है। रेस शुरू होते ही किंग डोंग और दानोस आगे निकलते हैं, लेकिन अचानक वजी अपनी फुल स्पीड खोल देता है। हवा को चीरता हुआ सबको पीछे छोड़ देता है। किंग डोंग का चेहरा उतर जाता है, दानोस भी हिल जाता है और आखिरकार वजी पहली पोजीशन जीत जाता है। लोग तालियां बजा रहे हैं, वजी ट्रॉफी पकड़कर चमक रहा है। लेकिन तभी किंग डोंग चुपचाप रोने लगता है। यह देखकर क्या करता वजी? उसका दिल बड़ा है। वो ट्रॉफी लेकर किंग डोंग के पास जाता है और उसके आंसू पोंछता है।